स्कूल में पढ़ता हूँ। उसमें हमने आर्डिनो, एक्टिव सेंसर, बजर और ये सेंसर है और ये चालू होकर यहाँ पे गैस लीकेज होगा तो ये फैन और एलईडी स्टार्ट हो जाएगी और ये फैन से हमारे घर में जो लीकेज एलपीजी लीकेज हुआ है उसको हमारे घर में से बाहर निकालेगा।